दादी और खरगोश खामोशी से टीवी स्क्रीन को देख रहे थे। फिजा में अजीब सी खामोशी थी। अचानक स्क्रीन पर एक खबरदार करने वाली आवाज गूंजी, बड़ा सैलाब आ रहा है। ड्रामा पर पानी के मनाजिर तेजी से बदलने लगे। उसी लम्हे बाहर वाकई पानी का रेला आया। दादी परेशान हो गई, मगर खरगोश ने हिम्मत न हारी। खरगोश ने फौरन बच्चे को बाजुओं में उठाया और महफूज जगह पहुंचाया, लेकिन दादी पीछे रह गई। खरगोश ने जल्दी से रेस्क्यू टीम को कॉल की। दादी फंस गई हैं। उसकी आवाज कांप रही थी। रेस्क्यू टीम पहुंची, दादी को पानी से निकाला, लेकिन दादी और खरगोश रोने लगा। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया